टूल सेटिंग में गए, प्रोग्राम कितना है? आप इसको दीजिए 10 नंबर दे दी, 10 दे दी। उसके बाद जाइए स्टॉक सेटअप में जाओ, प्रॉपर्टीज़ में जाइए, यूज़ मार्जिन में जाके 0.5 और नीचे लेफ्ट मार्जिन वो 1.0 दे दो इसको, 1.0। ठीक है। मेक 2 पॉइंट, फर्स्ट पहला पॉइंट, पॉइंट, दूसरा सेकंड पॉइंट, पॉइंट। सेकंड प्रॉपर्टीज़ में जाइए, ये चेक को फ्रॉम स्टॉक में जाके 5.0 का ग्रिप, इसको मिल गया। होने के बाद अब टूल पाथ में जाके थ्रेड, कितना नंबर था? 10 में जाके इसको ओके कीजिए। टूल सेलेक्ट कर लीजिए, कौन सा लेना है? ये नीचे वाला कर रहा है, ये वाला 94 हो गया। करंट टूल, स्पिंडल स्पीड 500, टूल नंबर सब ठीक है। थ्रेड से पैरामीटर में जाके स्टार्ट पोजीशन, माइनर को पहले कर, स्टार्ट पोजीशन, एंड पोजीशन, माइनर, सही में दे रहा होगा तो ऑर्डर कर देंगे, मेजर, देन कंप्यूट फ्रॉम फार्मूला, राइट। ओके। अब 3D में, नाउ इन 3D प्रोग्राम में निकाल देगा। इतना फास्ट, स्पीड को कम कर लीजिए, तो जूम कर, हो गया, जूम कर। 11 सही में 1300 में दे तो ऑर्डर कर देंगे, देख रहे हैं। 64 मेमोरी कार्ड प्लस थ्रेड कट गया, एमएच का वो पावर बैंक। अब इसका आप यहाँ से पोस्ट सिलेक्शन G1 से निकाल के NC कोड निकाल सकते हैं। ये रहा आपका कोडिंग थ्रेडिंग काटने का।